नमस्कार दोस्तों, आपको या फिर आपके बच्चों को खांसी की समस्या है, सूखी खांसी या गीली खांसी, या जब खांसी करते हैं तो सांस लेने में दिक्कत रहती है, या फिर साथ में आपको ब्रोंकाइटिस या फिर अस्थमा की समस्या रहती है, तो उसके लिए आज मैं आपको एक होम्योपैथी कफ सिरप के बारे में जानकारी दूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो मैं डॉक्टर अमित, आपका चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, कफ यानी कि खांसी जो कि दो प्रकार की रहती है, ड्राई कफ और वेट कफ। ड्राई यानी कि सूखी खांसी, वेट यानी कि गीली खांसी, जो कि किसी भी एज में हो सकती है। बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्गों को, किसी भी एज में इसको देखा जा सकता है। और ये कई कारणों से होती है, यानी कि इसके कई कारण रहते हैं जिनके कारण हमें खांसी होती है। हमारा लाइफस्टाइल हो गया जिसमें हम अप डाउन हो जाता है, उसमें हम जो खाना पीना रहता है या कुछ अदर कोज, इसके जो खांसी के बहुत सारे कारण रहते हैं, बहुत सारी कंडीशन रहती है, बहुत सारी डिजीज़ रहती है जिनके अंदर हमें ये सिम्टम देखने को मिलता है। या फिर हम किसी चीज़ से एलर्जी रहती है, जैसे कि धूल मिट्टी किसी चीज़ से एलर्जी, उसके चपेट में हमें खांसी क्रिएट हो जाती है। या फिर हमें ब्रोंकाइटिस, अस्थमा की कंडीशन रहते हैं, तो उसमें भी हमें खांसी के जो है सिम्टम देखने को मिलते हैं। तो यानी कि खांसी के बहुत सारे कारण हैं और बहुत सारी कंडीशन है, बहुत सारी डिजीज़ के अंदर हमें खांसी हो सकती है। तो उसी के लिए आज मैं आपको एक होम्योपैथिक कफ सिरप के बारे में जानकारी दूंगा, जो कि हर प्रकार की खांसी को कवर करने के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। और साथ में अगर आपको अस्थमा, ब्रोंकाइटिस या सांस लेने में दिक्कत रहती है, तो उसको बहुत अच्छे से ये कवर करता है। दोस्तों, उस होम्योपैथिक कफ सिरप का नाम है कफिज़, जो कि आप ये देख सकते हैं, कफिज़ कफ सिरप, जो कि बहुत इफेक्टिव है, जो कि है मेडिसिन कंपनी का, जो कि आप ये देख सकते हैं। और इसके अंदर जो मेडिसिन डले हैं बहुत इफेक्टिव मेडिसिन, हर प्रकार की खांसी को कवर करने के लिए। और साथ में अगर अस्थमा, ब्रोंकाइटिस की समस्या है, सांस लेने में दिक्कत है, उसको भी अच्छे से कवर करता है। तो आप ये अच्छे से देख सकते हैं। तो अभी मेरे पास जो पड़ी हुई है 125 ml की जो है पैकिंग है, तो मैं आपको अंदर से इसको ओपन करके दिखाता हूँ किस तरह की दिखाई देगी। तो ये दोस्तों, इसके अंदर जो मेडिसिन उसकी तरफ भी चलते हैं, तो उसमें आपको इस तरह की एक कांच की एक पैकिंग दिखाई देगी और साथ में आपको एक ड्रॉपर मिल जाएगा इसके ऐसे। तो इसके हिसाब से आप यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पे रीडिंग लगी हुई कि कितनी मेडिसिन लेनी है, तो इसमें लगा हुआ सब मैं आपको बताता हूँ डिटेल में। तो पहले चलते इसके अंदर मेडिसिन कौन कौन सी डली, बाकी डिटेल हम बाद में जानते हैं। तो पहले दोस्तों, इसके अंदर 4 मेडिसिन डली है, सिर्फ 4 मेडिसिन, जो कि बहुत ही अच्छी हैं। जो इसमें सबसे पहले मेडिसिन डली है ब्लाटा मदर टिंचर, यानी सारी मदर टिंचर में डली है। ब्लाटा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है खांसी में, और स्पेशली जिन पर्सन को अस्थमा की समस्या है, तो अस्थमा में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है ब्लाटा मदर टिंचर। तो इसके अंदर डला हुआ ब्लाटा बहुत इफेक्टिव है खांसी के लिए। और जिनको बहुत ज़्यादा बलगम आता है, तो बलगम में यानी कि और सांस लेने में दिक्कत रहती है, बहुत ज़्यादा बलगम निकलता रहता है, तो उस कंडीशन में बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। और साथ में अस्थमा की समस्या है, सांस लेने में दिक्कत रहती है, तो उसको ये बहुत अच्छे से कवर करती है। उसके बाद इसमें डली है ब्राइनिया मदर टिंचर। दोस्तों, ब्राइनिया मदर टिंचर बहुत इफेक्टिव है जिनको सूखी खांसी रहती है, और खांसी करते कई बार दर्द शुरू हो जाता है, खांसते खांसते गले में, छाती में, और कई बार जो है दिक्कत रहती है सांस लेने में, तो उसमें बहुत, यानी कि ये जो है ड्राई कफ में बहुत अच्छे रिजल्ट देती है ब्राइनिया। तो इसके अंदर डली हुई है। उसके बाद डली इपिकोक मदर टिंचर। दोस्तों, इपिकोक बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है खांसी के लिए। जब आप खांसी करते तो आपको बीजिंग साउंड, यानी कि साउंड आती है आपकी छाती से, गड़गड़ाहट की आवाज़ रहती है, बहुत सारा बलगम निकलता है, सांस लेने में दिक्कत रहती है, और इतना बलगम रहता है कि उसमें से आपको आवाज़ सुनाई देगी छाती से गड़गड़ाहट की। और साथ जब भी आप सांस लेंगे, सांस लेने में दिक्कत, और आपका जो फेस है नीला पड़ना शुरू, सांस सही से नहीं आ पाती खांसी करते टाइम, सांस लेने में दिक्कत, तो आपका जो चेहरा है नीला पड़ना शुरू हो जाता है। ऐसे लक्षणों में बहुत अच्छे रिजल्ट देती है एपिक ऑफ मदर टिंचर। तो इसके अंदर डली हुई है, तो जो कि यूज़ होती है बेड कप में, तो अच्छे रिजल्ट देती है। तो इसके अंदर डली हुई मदर टिंचर में। उसके बाद इसमें डली हुई जिंजेवर मदर टिंचर। जिंजेवर यानी कि अदरक, जिंजर। तो अदरक के बारे में आप जानते हैं, खांसी में ड्राई कफ, बेड कफ, किसी भी तरह की खांसी को कवर करने में अदरक बहुत ही अच्छे रिजल्ट देता है। तो इसके अंदर डली जो अदरक है हमारी खांसी को कवर करता है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम, अगर आपको पेट से रिलेटेड कोई समस्या है तो उसको भी अच्छे से कवर करता है, हमारे रिस्पिरेटरी ट्रैक को। अगर आपको अस्थमा, ब्रोंकाइटिस या किसी अदर चीज़ से एलर्जी है, तो उसको भी अच्छे से ये कवर करता है। या कोई फॉरिजन पार्टिकल अगर हमारे गले में चल जाए, जिसके कारण हमें जो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है खांसी, तो उसको ये बहुत अच्छे से कवर करता है। तो इसके अंदर 4 मेडिसिन मदर टिंचर में डली हुई है, जो कि बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। ड्राई कफ, वेट कफ को कवर करती है, सूखी खांसी, गीली खांसी दोनों को ही कवर करती हैं। तो बहुत ही अच्छी मेडिसिन है इसके अंदर। और अगर अस्थमा, ब्रोंकाइटिस की समस्या है, सांस लेने में दिक्कत है, तो उसको भी बहुत अच्छे से कवर करती है। तो मैं आपके यहाँ पिक्चर लगा दूंगा जहाँ से आप अच्छे से देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब चलते हैं इसके प्राइस की तरफ। इसका प्राइस कितना रहता है दोस्तों? जो 125 ml की जो पैकिंग है, इसका प्राइस रहता है 100 रुपये, यानी कि 100 रुपये की फाइल दिखाई दे रही है आपको, 100 रुपये की फाइल 125 ml की। दोस्तों, अब चलते हैं इसके यूज़ की तरफ कि इसको यूज़ किस तरह करना है। दोस्तों, आपके साथ ये इसके साथ एक ड्रॉपर मिलेगा जिसमें लिखा हुआ है 2.5 ml, 5 ml, 10 ml। दोस्तों, अगर बड़े पर्सन रहते हैं, बड़ों को एक खांसी रहती है, तो आपने 10 ml यहाँ पे रीडिंग लगी हुई है, तो 10 ml आपने दिन में 3 बार ये ढक्कन लेना है, दिन में 3 बार पीना है, खाना खाने से आधा घंटा पहले या बाद में कभी भी ले सकते हैं।
अगर बच्चों को खांसी रहती है तो वहाँ पे आपने 5 ml लिखा हुआ, तो 5 ml लेना, यानी कि जो बड़ों की डोज रहेगी उससे आधा डोज आपने दिन में 3 बार यूज़ करना, तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं इस कफ सिरप के। अब चलते हैं इसके कि आपको कहाँ कहाँ मिलेगा। दोस्तों आपको मिलेगा सिर्फ ओनली होम्योपैथिक क्लिनिक या होम्योपैथिक स्टोर में मिल जाएगा। जो भी आपके आसपास होम्योपैथिक क्लिनिक या होम्योपैथिक स्टोर रहेंगे वहाँ से आप इनको परचेज़ कर सकते हैं इस कफ सिरप को। अगर आपको नहीं मिलता तो मैं कोशिश करूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देने की, तो वहाँ पे से आप ऑनलाइन भी इसको परचेज़ कर सकते हो। तो मैं कोशिश करूँगा नीचे इसका लिंक प्रोवाइड करने का, जहाँ से आप इसको ईजिली परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ में आपको दिखाई देगी रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन, तो उसको प्रेस करना ना भूलें। साथ में आपको दिखाई देगा बेल का आइकन, तो उसको भी कर दें प्रेस, जिससे कि आप हमारी इस यूट्यूब फैमिली के साथ जुड़ सकते हो। जैसे होम्योपैथी से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़ लेके आऊँगा, उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।